हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस बेहतरीन से यूट्यूब चैनल में। सो गाइस, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। देखिए, मैं आ गई हूँ आप सभी के बीच एक बेहतरीन टॉपिक को लेकर। अगर आप भी अपने कीबोर्ड के साउंड को ऑन करना चाहते हैं, सो गाइस किस तरीके से अपने कीबोर्ड में साउंड को ऐड कर सकते हैं। सो इस तरीके से देखिए, कुछ भी टाइप करते हैं तो आपको साउंड नहीं आ रहा है, तो ये साउंड प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं। सो वीडियो को कम्प्लीटली देखें ताकि आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाए। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है साउंड एंड वाइब्रेशन का, उस पर चले जाएं और यहाँ से आपको सिस्टम साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। देखिए, अगर आपकी भी सैमसंग कीबोर्ड में ये यहाँ से बंद है तो इसको यहाँ से ऑन कर लीजिए। वॉल्यूम अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से इंक्रीज़ कर लीजिए। ये सारा प्रोसेस करने के बाद टच इंट्रैक्शन को भी आप कर सकते हैं ताकि आप जब भी किसी चीज़ को टच करें तो आपको साउंड सुनाई देने लग जाए। सो गाइज़, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। सो मिलेंगे हम हमारी नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही अच्छे टॉपिक के साथ में। सो सपोर्ट अस। बाय बाय, टेक केयर।